ही सलात व सलाम आपने सबसे पहले दीन का प्रचार जो था जो तबलीग का सिलसिला था वो अपने घर से शुरू किया और अपने घर में अपने चचा के साथ आपकी सबसे ज्यादा लड़ाई होती थी कि चचा ये चीज छोड़ दे तो मुख्तसर अपने सारी बातें सुन रखी है जब से होश संभाला मैंने मैं भी ये सुन रहा हूं और आप भी सुन रही हैं लेकिन अगर हम इनको सुने इस तरह कि हमने इससे सबक हासिल करना है और ये वाकयात सिर्फ महज कहानियाँ नहीं ये हकीकत है तो हमें इससे बड़ा सबक मिलेगा तो एक वक्त ऐसा आया कि जब पूरा शहर जो था वो मेले पे गया पीछे बुद्ध अकेले तो हज़रत सयदना इब्राहिम अलह सलात सलाम आपने ये नीयत की कि जब ये सारे बंदे शहर से बाहर जाएंगे मेला देखने में पीछे सारे बुत तोड़ दूंगा आप ये बात कर रहे थे तो जाते हुए एक बूढ़े आदमी ने सुन लिया था लेकिन उसने गौर नहीं किया वापसी पे जब आए तो आपने क्या देखा जितना भी लोग थे आपके चचा भी थे उसमें क्या देखा कि सारे के सारे बुत टूटे हुए हैं और कुल्हाड़ी जो है वो बड़े बुत के कंधे पे है तो आपके चाचा ने पूछा कि ऐ इब्राहिम ये क्या किया तूने सारे बुत तोड़ दिए उनको पता तो था कि बुतों के पीछे तो यही पड़ा हुआ है हमारे खुदाओं के पीछे तो यही पड़ा हुआ है उनकी अकल मरी हुई थी कि ऐसे खुदा जो खुद को नहीं बचा सकते वो हमें क्या बचाएंगे तो कहने लगे हजरत मैंने तो इनको कुछ भी नहीं किया आप इनको खुदा मानते गए आप आप इनको सब कुछ मानते अपना मसीहा मानते गए ये बड़ा बुत है भाई इसने अपने कंधे पे कुल्हाड़ी रखी हुई है इससे पूछो ये बड़ा बुत है इसके कंधे पे कुल्हाड़ी है इससे पूछो इसने सबको मारा होगा तो वो कहने लगे ये तो बोलता ही नहीं है हम इससे कैसे पूछें तो कहने लगे मैं भी तो यही बताना चाहता हूँ वो खुदा ही कैसा जो बोल ना सके हमें बचाना तो दूर की बात है वो खुदा ही कैसा जो खुद को नहीं बचा सकता तुम ऐसे खुदा की पूजा करते हो तुम ऐसे खुदा को मानते हो आओ मैं तुम्हें बताता हूँ खुदा कौन है आओ मैं तुम्हें बताता हूँ कि खुदा अपने बंदों की हिफाजत किस तरह फरमाता है लेकिन उनकी अकल पे पर्दे थे वो फिर भी ना माने और लेकिन नहीं फिर एक बाबा खड़ा हुआ उसने कहा जी कि जब हम जाने लगे थे मैंने सुना था कि ये नौजवान बच्चा कह रहा था कि जब ये सारे लोग शहर से बाहर मेले पे जाएंगे इनके बुतों को मैं तहस नहस कर दूंगा तो जब ये बात खुली तो आपने कह दिया कि जी मैंने किया सब कुछ तुम हो ही बेवकूफ़ ऐसे खुदाओं को मानते हो जो खुद को नहीं बचा सकते मुझसे नहीं बचा सके ये कैसे खुदा हैं खुदा तो हर चीज़ पे कुदरत रखता है